यहाँ दर्द रहता है ये। ओके, गर्दन एकदम ढीला रखेंगे। ढीला रखेंगे। ढीला उल्टा पेट की बल। बस बॉडी ढीला रखेंगे एकदम ढीला। लंबा सांस लेंगे मैम, छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे। चलिए करवट हो जाइए और थोड़ा पैर अंदर कर लेंगे सर आप, और थोड़ा आगे आइए। करवट बॉडी एकदम ढीला रखेंगे। छोड़िए छोड़िए, पेट छोड़िए, इसको पकड़िए अपने हाथ में। बॉडी एकदम ढीला, लंबा सांस छोड़ेंगे। चलिए जाइए और आ जाइए, बिल्कुल किनारे वाला है, बिल्कुल किनारे। बस बॉडी एकदम ढीला रखना है। हाथ देंगे, इसको पकड़ लेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, लंबा सांस छोड़ेंगे, सीधा और ऊपर जाइए। ढीला रखेंगे, एकदम ढीला ढीला। ये दर्द के चलते बांधे हैं? नहीं। अच्छा, बॉडी ढीला रखेंगे, ढीला ढीला ढीला। और नीचे जाएंगे, नीचे किनारे आएंगे। बॉडी एकदम ढीला रखेंगे, रिलैक्स। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बॉडी ढीला, रिलैक्स। लंबा सांस छोड़ेंगे, बीच में आ जाएंगे। एकदम बॉडी रिलैक्स। लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, करवट लेके उठ के बैठ जाएंगे। एकदम ढीला, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। कैसा फील कर रहे हैं आप? चल के देखिए थोड़ा।
नहीं रिलैक्स हो गया काफी। रिलैक्स हो गया ना? स्टिफ लग रहा था मुझे। हाथ उठा के दिखाइए, हाथ में कोई इशू? नहीं हाथ में गर्दन रोटेट करके देखिए।